गढ़गंगा तिगरी मेले में आए तीन ऐसे मॉडिफाइड ट्रैक्टर्स जिन्हें देखकर लोग तंग रह गए। और लास्ट वाला ट्रैक्टर का तो म्यूजिक सिस्टम इतना बड़ा था कि उसकी जब फुल आवाज सुनी तो आधे लोग तो बेहोश हो गए। तो उसे भूल कर मिस मत करना। सो नंबर 3 पर आता है फार्म ट्रक ट्रैक्टर। भाई जब इस ट्रैक्टर के टायर देखे अगले पिछले तो भाई साहब आधे लोग तो ये बोल रहे थे कि भाई ये ट्रैक्टर है या फिर जहाज। सो नंबर 2 पर आता है वाला फार्म ट्रक Evo 50। इस ट्रैक्टर को जब लोगों ने देखा तो इसका म्यूजिक सिस्टम इतना बड़ा था कि लोग बोल रहे थे भाई ये ट्रैक्टर है या फिर डीजे है। सबसे बड़ा म्यूजिक सिस्टम वाला ट्रैक्टर तो अभी रह गया है, तो चलो उसे देखते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप भी मेरी तरह बजरंगबली के सच्चे भक्त हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और आप लोग चीटिंग करते हो, सब्सक्राइब नहीं करते हो, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सो नंबर 1 पर आता है महिंद्रा ट्रैक्टर। इस ट्रैक्टर में लगा हुआ है सबसे बड़ा म्यूजिक सिस्टम और ये ट्रैक्टर है अर्पित सिरोही का। गढ़गंगा तिगरी में